الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما لعبدي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا فصبر واحتسب إلا الجنة كما قال صلى الله عليه وسلم محترم خواتین و حضرات اس وقت کوئی بہت طویل گفتگو نہیں کرنی ہے نہ اس کا کوئی موقع ہی ہے مجھے حکم ملا کہ کچھ تعزیتی کلمات دو چار کہہ دیے جائیں تو میں نے بھی مناسب سمجھا اور اسے اپنی سعادت سمجھی دیکھیں دنیا میں آنا یہ در حقیقت جانے کی ایک تمہید اور اس کا مقدمہ ہے جس نے بھی دنیا میں آنا ہے اسے کسی نہ کسی وقت دنیا چھوڑ جانا ہے یہ خدا کا بنایا ہوا وہ نظام اور وہ سسٹم ہے جسے ہم آپ چاہے کر کے بھی نہیں بدل سکتے نہ ہی اس میں کوئی تبدیلی کر سکتے ہم آپ نہیں دنیا کی پوری مشینری اور پوری طاقت مل کر کے اگر چاہے کہ اس نظام کو بدل دے تو اسے بدلا نہیں جا سکتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں طرف سے لکیر کھینچ کر کے ایک بیج کی لکیر اس میں کھینچی اور ہر طرف سے چھوٹی چھوٹی لکیریں کھینچ کر کے بیچ والے کو پہنچا دیا اور کچھ لکیریں بیج سے کھینچ کر کے جو خانہ بنایا تھا اس سے باہر کر دیا۔ صحابہ کرام سے پوچھا ہے سمجھتے ہو کیا ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا نہیں۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بیچ میں لکیر کھینچی ہوئی ہے جسے ہر طرف سے خانہ گھیرے ہوئے ہے یہ بیچ کی لکیر انسان ہے اور جو ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے یہ اس کی موت ہے اور جو چھوٹی چھوٹی لکیریں اس کو آ کر کے ادھر ادھر سے ٹچ کر رہی ہیں چھو رہی ہیں یہ پریشانیاں ہیں بیماریاں ہیں حوادثات ہیں مصیبتیں ہیں جو دنیا میں آتی رہتی ہیں۔ آدمی اس سے بچتا ہے اس سے پکڑا جاتا ہے اس میں بچتا ہے دوسری مصیبت میں گرفتار ہوتا ہے۔ کبھی بیماری ہے کبھی سر درد ہے کبھی کوئی اور پریشانی ہے کبھی کوئی اور غم ہے۔ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سلسلہ چلتا ہی رہتا ہے فَيَعْرِضُ عَنْ هَذَا وَيَعْرِضُ عَنْ هَذَا اس سے بچتا ہے اس سے جا کر کے پھنستا ہے اس میں بچتا ہے دوسری مصیبت میں پھنستا ہے یہاں تک کہ حَتَّى يَأْتِيهِ الْأَجَلُ یہاں تک کہ ایک روز اس کی موت آ ہی جاتی ہے اور جو خانے سے لکیریں نکلی ہوئی یہ اس کی آرزو ہیں جو رہ جاتی ہیں اور کبھی پوری نہیں ہوتی۔ تو دنیا میں جو بھی آتا ہے وہ آج نہیں کل اسے چھوڑ کر کے چلا ہی جایا کرتا ہے اور کسی کا حسن و جمال کسی کی طاقت کسی کی محبت کسی کی چاہت کسی کی کم عمری اور کسی اور بھی طرح سے کسی کو نہ آج تک روکا جا سکا ہے نہ روکا جا سکتا ہے۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے اور کڑوی حقیقت ہے جو ہم اور آپ جانتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو معلوم ہے ہمیں بھی اور آپ کو کہ جو آتا ہے اسے جانا ہی جانا ہے۔ جب کوئی جاتا ہے تو ایک تعلق ایک لگاؤ جس کا جس درجے میں ہوتا ہے اسی اعتبار سے اسے تکلیف بھی پہنچتی ہے اور پہنچنا بھی چاہیے۔ تعلقات لگاؤ جب رہیں گے تو ظاہر ہے تکلیف ہونی ہی ہے اور اگر تکلیف نہیں ہے دل میں ٹھیس نہیں پہنچتی ہے تو اس کا مطلب تعلق ہی نہیں تھا۔ جس درجے کا تعلق جس انداز کا لگاؤ رہتا ہے
उसी एतबार से दिल को ठेस और तकलीफ भी पहुंचती है। अब उसके लिए हमें करना क्या है और अहकाम शरीयत के क्या हैं? उमूमन होता यह है कि जो भी जाता है इस दुनिया से, हम और आप उसका तज़किरा बार बार करते हैं और बहुत से लोगों से करते हैं, एक बार नहीं कई बार करते हैं, हर आने वाले से करते हैं। ख़ास तौर से हमारी माँ और बहनों का मिजाज ये है कि वो आएंगी और ऐसी बात कहेंगी जिससे सब लोग रोने लगें, बस यही उनकी आखिरी ख्वाहिश होती और यही उनका आखिरी तरीका होता है, हमारा भैया और हमारा बाबू और ये वो। बाकी आगे की हमारी तालीमात क्या हैं, भाई देखिए जाने वाले लौट के कब आते हैं, यहाँ जाने वालों की याद आती है। तो जब कोई दुनिया से चला गया उस सिलसिले में क्या हुक्म है शरीयत का, कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। ख़ुद कुरान मुकद्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया और आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजाहत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वजाहत फरमाई, अल्लाह ने जो बयान फरमाया, तो अल्लाह ने परेशानियों की एक फहरिस्त शुमार कराई, मुख्तलिफ परेशानियों का तस्करा फरमाया, ये हो सकता है, ये बीमारी हो सकती, ये परेशानी आ सकती है। और उसके बाद फरमाया कि तुम्हें जो परेशानियां पहुंच रही हैं उसमें से एक परेशानी ये भी है, वल अनफुस, तुम्हारे अपने, तुम्हारे करीबी, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारा चचा, बाप, दादा, भाई, बीवी, शौहर, इनमें से कभी किसी को भी इस दुनिया से आखिरत की तरफ बुलाया जा सकता है। जब बुला लिया जाए तो अब करना क्या है? अल्लाह ने फरमाया الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, कि जब उन्हें कोई मुसीबत पहुंचती, यानी जो ईमान वाले हैं, जो सब्र करने वाले हैं, जो अल्लाह के अहकामात पर अमल करने वाले हैं, जो उस पर यकीन रखते हैं कि ये सारी कार्रवाई कोई और ज़ात कर रही, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से होती है, वो चाहता है जिसे इस दुनिया में रखता है वो जिसे चाहता है ले जाता है। बहुत से हादसात जब होते हैं हमारे साथ तो हम कहते हैं मालूम नहीं कैसे ऐसा हो गया, एक हादसा हो गया, एक इत्तेफाक से ऐसा हो गया, या कोई किसी का एक्सीडेंट हो जाए या कोई हादसाती मौत हो जाए तो हम कहते हैं कि इत्तेफाक से ऐसा हो गया, कॉन्सिडेंस, इत्तेफाक। अल्लाह के यहाँ कोई चीज़ इत्तेफाक नहीं है, कुल अमरी मुस्तकिर, हर चीज़ का उसके यहाँ वक्त मुतय्यन है। इसीलिए उसने यहाँ पर फरमाया जो जुमला अल्लदीन इदा असाबतहुम, ये नहीं फरमाया जब उन्हें, अगर उन्हें मुसीबत पहुँच जाए, बल्कि फरमाया कि इदा असाबतहुम, अरबी के लिहाज से इसका मतलब ये बनता है यानी मुसीबत तो आनी ही आनी है, उससे छुटकारा नहीं, कोई बच नहीं सकता है। जब मुसीबत आएगी और ईमान वालों पर आनी ही है तो फिर उसका हल क्या है? अल्लाह ने फरमाया इदा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जब उन पर कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो कहते हैं हम अल्लाह के लिए, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें लौट करके जाना है। यानी वो ये जुमला पढ़ते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब इस जुमले का बहुत से लोग जिक्र के तौर पर इस्तेमाल करने लगते हैं, जैसे हजरत अक़दस थानवी नूरल्लाह मरकदा के पास एक साहब आए नौजवान और कहने लगे वालिद की वफ़ात हो गई, हम क्या करें? उन्होंने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़िए, सब्र मांगिए अल्लाह से। गए लौट करके आए एक आध दो रोज़ के बाद, कहने लगे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। आपने फरमाया मैंने वजीफ़ा पढ़ने को नहीं कहा था, ये वजीफ़ा नहीं है कोई, बल्कि एक दुआ है जिसे समझ करके पढ़ना, इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के हैं, जिसका मतलब ये बनता है इन्ना लिल्लाह यानी हम अल्लाह के हैं। जब हम अल्लाह के हैं, अल्लाह हमारा खालिक है, अल्लाह हमारा मालिक, अल्लाह हमारा राजिक है, तो हमारे साथ कोई भी कार्रवाई कर सकता है, जो भी करेगा उसमें वो हक बजानिब है। हमारे एतबार से देखने से वो कोई चीज़ कितनी ही तकलीफ दे हो, कितनी ही परेशान कन हो, लेकिन वो हिकमत के उसके फैसले हैं, वो समझता है कि हमने क्यों किया है और कैसा क्यों कर दिया है। इसलिए समझ करके पढ़ा जाए कि इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के हैं, यानी अल्लाह हमारा खालिक भी है, मालिक भी है, राजिक भी है, हम उसके ममलूक हैं, उसके ग़ुलाम हैं। वो जब चाहे हमारे अंदर तसरुफ़ करे, जब चाहे दुनिया में रखे, जब चाहे दुनिया से ले जाए, जब चाहे अच्छी हालत में रखे, जब चाहे बुरी हालत में रखे, जब चाहे सेहत दे, जब चाहे परेशानी दे। मालिक अल मुल्क तूति अल मुल्क मन तशा व तंज़िउ अल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर, ये उसकी शान है। अब इन्ना लिल्लाह जब हम कहते हैं तो मतलब समझ करके जब कहें कि अल्लाह, हम अल्लाह के हैं, यानी अल्लाह कुछ भी कर सकता है हमारे साथ, उसमें वो हक बजानिब है, तो थोड़ा सा इससे राहत मिलेगी कि अल्लाह ने जो किया है वो अपनी हिकमत के मुताबिक किया है। लेकिन आम तौर पे तबीयत जल्दी मानती नहीं, अक्ल तो मान गई कि ठीक है हम अल्लाह के, अल्लाह जो चाहे कार्रवाई करे,
लेकिन तबीयत सुनती और मानती नहीं है कि भाई कोई अपना चला गया है तब तकलीफ तो होनी है, परेशानी तो आनी ही है। तो उसके लिए अगला जुमला दिया वइन्ना इलैही राजिऊन, कि हम भी उसी की तरफ लौट करके जाने वाले हैं, हम अल्लाह के, अल्लाह जो चाहे करे। और अगर तबीयत अब भी नहीं मान रही तो अगला जुमला वइन्ना इलैही राजिऊन, हम भी लौट करके वहीं जाने वाले हैं, उसी के पास पहुंचने वाले हैं, यानी आज नहीं कल जो हमारा अजीज और करीबी गया है उससे हमारी मुलाकात होने वाली। हदीस में है जब यहाँ से कोई जाता है तो रूहें एक दूसरे के इस्तकबाल करती हैं, मुलाकात करती हैं। दुनिया में जैसे कोई किसी गायब आदमी से मिलता है, किसी आने वाले से मिलता है तो खुशी का इजहार करता है, उससे कहीं ज़्यादा खुश होते हैं। और रूहें उससे पूछती हैं फुला कैसे है, फुला किस हालत में है, अगर लोग अच्छा ही करते हैं, नेकी के साथ रहते हैं, नमाज रोज़े के पाबंद हैं, तो बहुत ज़्यादा खुशी का लोग इजहार करते हैं। और वहाँ रहने वाली रूहें बहुत खुश होती हैं और दुआ करती हैं सब अच्छे हालत में रहें, ईमान का खात्मा हो। और अगर लोगों की हालत सही नहीं, यानी नमाज रोज़ा से मतलब नहीं है, दीन से कोई मतलब नहीं है, दूरी है, तो फिर बड़ा तरस उन्हें आता है और उनके लिए दुआएं मगफिरत करते हैं। तो जब भी ये जुमला पढ़ें तो जहन में रखें कि इसका मतलब क्या, इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के हैं, वइन्ना इलैही राजिऊन, हमें भी वहीं लौट करके जाना है, यानी आज नहीं कल उससे मुलाकात होने वाली है। जाने वाले लौट के कब आते हैं, जाने वालों की याद आती है। जब भी याद सताए, जब भी तकलीफ हो, आंसू गिरते हैं, गिरना चाहिए, उसकी वजह से दिल हल्का होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोए हैं, हजरत इब्राहिम की वफ़ात होने लगी, आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेटे हैं 17-18 महीने की वफ़ात होने लगी, आपने गोद में लिया हुआ था, सांस उनका उखड़ने लगा, आका की हिचकियाँ बच गई, आंसू गिरने लगे। हजरत शाह ने पूछा तब की आप रो रहे हैं, आपने फरमाया हाँ भाई मैं भी रो रहा हूँ, ये तो रहमत का हिस्सा है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़ाब्ता बतलाया, फरमाया महमा मिनल कल्बी वल आइन फमिनर रहमा, जब तक दिल से और आंख से, यानी दिल में तकलीफ है, आंख से आंसू गिर रहा है, तब तक ये रहमत का हिस्सा है, ये सब अल्लाह की तरफ से है और होना चाहिए, ताल्लुकात की ये दलील है। और फरमाया वमा मिनल लिसान, जब जुबान से कुछ कहने लगे, बकने लगे, हमारे साथ ऐसा होना था, अल्लाह ने हमारे साथ ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा है वैसा है, जैसा कि बहुत से जाहिल कहने लगते हैं, जजा फजा जिसको अरबी में कहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तब ये शैतानी चीज है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आंसू गिर रहे हैं, गिरे, आंखें आंसू बहा रही हैं, बहाएं। और जब भी तकलीफ पहुंचे तो जुमला पढ़ा जाए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह के हैं, अल्लाह की तरफ हमें लौट करके जाना है। अल्लामा आलूसी बगदादी अली रहमा ने लिखा है कि ये सुन्नत इस्तिरजा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने की जो सुन्नत होगी, अदा होगी तब जब हम इसका मतलब मफहूम समझ करके पढ़ेंगे। अगर इसका हम मतलब समझ के पढ़ते हैं, हम अल्लाह के इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के, अल्लाह जो चाहे हमारे साथ कर सकता है, तबीयत नहीं मानते, अगला जुमला पढ़े वह इन्ना इलैहि राजिऊन, हम भी लौट करके वहीं जाने वाले हैं, तो फिर उसकी वजह से इंसान को ऐसा सुकून, ऐसा इत्मीनान मिलता है कि वो इत्मीनान और सुकून न किसी मुसक्किन दवा से मिल सकता है, न किसी नींद की गोली से मिल सकता है, और न ही किसी खाबावर और दवा से और गोलियों से और खमीरे से मिल सकता है, जो इस दुआ से मिल सकता है। देखिए अम्मी जान हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात में से हैं, पहले शोहर से इनके दो दो बच्चे हैं, उनकी वफ़ात हुई। ये कहती हैं कि मैंने सुन रखा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब किसी को मुसीबत पहुंचे मुसलमान को तो कहे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मतलब समझ करके। और उसके बाद अगला जुमला पढ़े अल्लाहुम्मा अजरनी फी मुसीबती वखलुफली खैरम मिन्हा, या अल्लाहुम्मा अजरनी फी मुसीबती वखलुफली खैरम मिन्हा, अरबी में ना आए तो उर्दू ही में पढ़ ले, अल्लाह मुझे इस मुसीबत में अजर अता फरमा और मुझे इससे बेहतर बदला अता फरमा। जब कोई हादसा होता है, बहुत से गम भी साथ घेर लेते हैं, जाने वाले की तकलीफ अलग है, बच्चों के मसाइल अलग हैं, अपने मसाइल अलग हैं, रिस्क के मसाइल अलग हैं, ना मालूम कितने गम इंसान को सोने नहीं देते हैं, इंसान ना मालूम कितने टेंशन में रहने लगता है। तो फरमाया कि जब कोई इस तरह से पढ़ ले कि अल्लाह मुझे इस मुसीबत में अजर अता फरमा और मुझे इससे बेहतर बदला अता फरमा, तो अल्लाह उसको उसके बेहतर बदला अता कर देते हैं, उसका बेहतर से बेहतर इंतजाम करते हैं, सारे मसाइल अल्लाह उसके हल कर देते हैं। कहते हैं जब हजरत अबू सलमा की वफ़ात हुई तो मैं चक्कर में पड़ गई कि अभी इतने अच्छे इंसान, अच्छा घराना, सबसे पहले हिजरत करने वाले मदीना की तरफ, इतने नेक दिल आदमी, तो फिर ये दुआ पढ़ी जाए कि ना पढ़ी जाए। लेकिन मैंने सोचते सोचते फिर ये पढ़ ही लिया, फिर अल्लाह ने मेरे सारे हालात बदल दिए, जो जो परेशानियाँ थी सब दूर हो गई। इसलिए हम भी ये दुआ पढ़े इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरम मिन्हा, अल्लाह इस मुसीबत में अजर अता फरमा और इससे बेहतर बदला अता फरमा।
अरबी में ना आए तो उर्दू ही में आदमी पढ़ ले, उर्दू में कह ले, मुस्तकिल दुआएं मगफिरत करें। जाने वाले कभी आते नहीं हैं, हाँ जाने वाला इस तरह से रहता है जैसे मझधार में फंसे हुए लोग हों, बीच दरिया में मौजों में कोई फंस जाए, उसे तिनके का सहारा चाहिए होता है। ऐसे ही जाने वाला इस आले सवाब का मुंतजिर रहता है कब्र में, कोई इस्तगफार करे, कोई पढ़ करके बख्शे अल्लाहुम्मग़फिरली वाला, अल्लाह मेरी उनकी मगफिरत फरमा, कोई इस तरह से कहे, कोई कुछ सदका हमारे नाम पे करे, क्योंकि अब वो कुछ कह नहीं सकते, वो एक कलमा नहीं कह सकते हैं, इस तरह से उनके लिए मुस्तकिल इस्तगफार किया जाए, इस आले सवाब किया जाए, ये हमारे फ़रैज़ में से है। और जब भी तकलीफ सताए तो ये दुआ पढ़ा जाए, जब ये दुआ पढ़ी जाएगी तो उसका नतीजा निकलेगा कि हमें सवाब भी मिलेगा, राहत भी मिलेगी, इत्मीनान भी हासिल होगा, सुकून भी मिलेगा और उनका भी फायदा होगा। हदीस में है कि जब किसी को कोई इस तरह से मुसीबत पहुंचती है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा कबस्तु सफीहु मिन अहलि दुनिया, अल्लाह फरमाता है जब मैं दुनिया में से किसी उसके चहेते को चुन लेता हूँ, यानी ले लेता हूँ, उठा लेता हूँ, फिर वो क्या करता है, सब्र से काम लेता है, वह तसब और सवाब की उम्मीद रखता है, तो मैं मेरे यहाँ उसका कोई बदला नहीं है, सिर्फ एक बदला देता हूँ, सीधे जन्नत उसे देता हूँ। यानी सब्र का बदला आप समझ सकते हैं कि सीधा जन्नत है। अब अगर हम सब्र से काम लें, देखिए सब्र पहले मरतों में होता है, थक हार के आदमी चिल्ला पटक करके तो मजबूरन सब्र कर ही लेता है, इसलिए हम अपने को सब्र की तलकीन करें। और सब्र भी कब होगा, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तौफीक देंगे तभी सब्र होगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह फरमाता है, वस्बिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह, आप सब्र कीजिए और आपको भी सब्र जो हासिल होगा वो अल्लाह की मदद और उसकी तौफीक से होगा। यानी अल्लाह जब सब्र की तौफीक देगा, अल्लाह चाहेगा तभी आप सब्र कर सकते हैं, इसलिए अल्लाह से भी मांगें, अल्लाह से कहें, ये दुआ पढ़ने के साथ साथ अल्लाह से कहें, अल्लाह सब्र की तौफीक अता फरमा, बार बार उनके लिए साले सवाब करें, जितनी तकलीफ होगी जितना हम पढ़ेंगे इतनी हमें सुकून मिलेगा और उन्हें भी उससे राहत पहुंचेगी। और ऐसी हादसाती मौत तो दुनिया के एतबार से तो नहीं लेकिन आखिरत के एतबार से शहादत का दर्जा हुआ करता है, और शहीद का क्या मकाम है हम और आप सोच भी नहीं सकते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे कराम से पूछा कि बताओ शहीद कौन है, मन शहीद, शहीद किसको समझते हो? उन्होंने फरमाया जो अल्लाह के रास्ते में यानी जहाद में मार दिया जाए, दुश्मनों से लड़ते हुए, उसे शहीद कहा जाएगा। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो मेरी उम्मत के शहीद लोग बहुत कम हो जाएंगे, उनकी तादाद बहुत घट जाएगी। यही सिर्फ शहीद नहीं है, उसके बाद आपने फरमाया, मन कुतिला दूना माल ही फहुवा शहीद, जो अपने माल की हिफाजत में मार दिया जाए वो शहीद है, जो अपने बीवी बच्चों की हिफाजत में मार दिया जाए वो शहीद है, ओमन कुतिला दूना दमी फहुवा शहीद, जो अपने खून की हिफाजत में मारा जाए वो भी शहीद है। यानी इस तरह से कहीं हादसाती तौर पर किसी की भी वफात होती है, दुश्मन के हाथों या अपने हाथों, और वो हक बजानिब है, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं उसे शहादत का मकाम मिलता है। और शहादत का मकाम ये है कि कल क़यामत में उनको वो दर्जात मिलेंगे कि हम और आप सोच भी नहीं सकते हैं, इतना बड़ा उनका मकाम होता है। बाज़ रिवायतों से पता चलता है, बाज़ वाक़यात से मालूम होता है कि कभी कभी ऐसा होता है कि आदमी जन्नत का तालिब होता है या जन्नत में उसका मर्तबा बड़ा बुलंद होता है, लेकिन उसके आमाल ऐसे नहीं होते हैं कि उसे जन्नत तक पहुँचा सकें, तो फिर अल्लाह कोई उसके ऊपर हादसा डाल करके, कोई मुसीबत डाल करके, उस मुसीबत के बदले में उसे अज्र और सवाब देता है। नतीजा ये निकलता है कि उसे बड़ा मकाम जन्नत में हासिल होता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो अब हमें करने की हैं और सोचने की हैं कि उनका मकाम शहीदों में है और हमारा मकाम और हमारा मर्तबा ये है कि हमारा जो ताल्लुक है उसकी वजह से हम तकलीफ महसूस करें, आंसू गिराएं, सब कुछ सही है, लेकिन जुबान से कुछ ना बकें, और जब भी उनकी याद सताए और तकलीफ हो तो हम पढ़ें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह के हैं, यानी अल्लाह जो चाहे हमारे साथ कर सकता है, व इन्ना इलैहि राजिऊन, फिर भी अगर तकलीफ नहीं जा रही तो अगला जुमला है, व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम भी आज नहीं कल लौट के जाएंगे, उनसे साथ मुलाकात होगी। ऐसे ही बिल्कुल जैसे हमारा कोई अजीज, कोई दोस्त, कोई करीबी बाहर चला जाता है मुल्क कमाने के लिए या किसी भी मसले में दूसरी जगह चला जाता है रहने के लिए, तो हम क्या समझते हैं, जाते हुए तकलीफ तो होती है, जुदाएगी का गम तो होता है, लेकिन हमारे जहन में यह बात रहती है कि आज नहीं कल वो आएगा और मुलाकात होगी और होती है। ऐसे ही बिल्कुल यहाँ से जाने वाला होता है, हमारी तरफ से मैसेज हो इसाले सवाब का, हमारी तरफ से काल हो इसाले सवाब के तौर पर, और उनकी तरफ से वो दुआएं जो खुश होते हैं वो दुआ करते रहते हैं कि आने वाला भी अच्छी हालत में आए, तो इस तरह से हमें सब्र भी मिलेगा, हमें सुकून भी आएगा और जाने वाले का भी फायदा होगा। बाकी ये कि सिर्फ दूसरों से बातें करना और बड़ी बड़ी बातें करना और आ करके सिर्फ रोना और रोलाना, इसका कभी कुछ हासिल नहीं होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे भी इन बातों पे अमल की तौफीक नसीब फरमाए, आप सभी हजरात को और हम सब को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दुरूद शरीफ पढ़ लें, मुख्तसर सी दुआ हो जाए।